جی آج ہم موجود ہیں ڈبلن میں چکن لیکن میں حمزہ فردوس کے ساتھ, اور پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری میں ینگ پینل میں اس وقت لیڈنگ ایکٹر کے طور پہ کام کر رہے ہیں. مختلف ان کے ڈراماز اس وقت آن ایئر ہیں. یہاں ڈبلن میں موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ ڈبلن میں کیسے موجود ہیں, یہاں پہ ان کی جو پاسٹ لائف ہے کیسے انہوں نے آئرلینڈ میں گزاری, اور یہ اس وقت ڈبلن میں کیا کر رہے ہیں. حمزہ ویلکم ٹو رپورٹرز 24, بتائیے گا ہمارے ویورز کو کہ آئرلینڈ کیسے. یار آئرلینڈ تو گھر ہے, پچھلے 10 سال سے آنا جانا تو اب کچھ زیادہ ہو رہا ہے فریکوینٹ, لیکن آئی گریجویٹڈ فرام ہیئر, آج میں جو کچھ ہوں آئرلینڈ کی وجہ سے, ڈبلن کی وجہ سے. ویری گڈ. ایجوکیشن کے بارے میں اپنا کچھ بتائیے گا کہ یہاں پر کیسے اور کہاں سے آپ نے ایجوکیشن لی. یار میں آئی گریجویٹ ان اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس, اکاؤنٹنگ فائنینس میں گریجویشن کی میں نے ڈی بی ایس سے, ڈبلن بزنس اسکول سے, اور وہ کرنے کے بعد میرا یہی تھا کہ مجھے ایز اے مجھے مجھے وہ ہوتا ہے نا آپ کے الہام ہو جاتا ہے کرتے کرتے کہ یار یہ میری چیز نہیں ہے, لیکن وہ آبویسلی گھر والوں کی طرف سے تھا کہ ایک ڈگری لازمی ہونی چاہیے, تو میں نے وہ کر لی. ان کی گھر والے, فردوس جمال بہت بڑا نام, تو گھر والے ایکٹنگ کے بجائے ایک دوسرے پروفیشن میں آپ کو پش کر رہے تھے, کیوں؟ یار وہ تو پش نہیں کر رہے تھے, بیسکلی انیشیٹو تو آپ کا اپنا ہوتا ہے. مجھے اصل میں لگتا تھا کہ میں یہ کام کر ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ کام بہت مشکل کام ہے, تو میں نے جب یہاں پر بھی شروع کیا, میں نے پہلا میرا جو کام تھا وہ ایز این ایکسٹرا تھا, جیسے یہ موویز میں پیچھے جو ہوتے ہیں لوگ, تو میری جو پہلی آؤٹنگ تھی تو وہ بیسکلی جیل میں, جو جیل کے اندر بند ہوتے ہیں لوگ, تو وہ تھی. وہ کرتے کرتے مجھے لگا کہ اچھا یہاں پہ تو ہو سکتا ہے کام, کیونکہ اس سے پہلے میں کسی کو جانتے ہی نہیں تھا, کچھ پتہ نہیں تھا. اور بہت اصل میں ایک اور مسئلہ بھی ہے نا کہ ہمارے پاکستانی اور ہم لوگ جو ہیں وہ ہم لوگ ایک ہی چیز پہ سٹک ہوتے ہیں, اور ہمارا یہ ہوتا ہے کہ یار یہ جو اگلا جو کر رہا ہے ہمیں خالی ویسے ہی کرنا چاہیے. تو بہت کم لوگ ہیں, بلکہ نہ ہونے کے برابر ہیں, جو کہ میڈیا میں آتے ہیں اور یا میڈیا کی اسٹڈیز کرتے ہیں یا کچھ مطلب سارٹ آف لائک کریٹو, کیونکہ کریٹو کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ایک ڈگری کے علاوہ آپ کو بہت زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے. ہمارا یہ ہوتا ہے یہ کہ ہم نے اس کا جابس کرنی ہوتی ہیں, پیسے کمانے ہوتے ہیں, پیسے سیونگ کرنی ہوتی ہے, گھر بھیجنے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے تو میں جب آیا تو کوئی ریفرنس تھا نہیں, سو آئی ہیڈ ٹو گو اینڈ آئی ہیڈ ٹو. کوئی فیملی ممبر, کوئی کلوز فرینڈ ڈبلن میں نہیں تھا جو نارملی ہوتے ہیں؟ یا تھے تو صحیح, لیکن وہ ایکٹنگ کی طرف کوئی بھی نہیں تھا, مطلب کریٹو آرٹس کی طرف نہیں تھا. ہر وہی نارمل, جیسے فار ایگزامپل جابس وغیرہ میں نے بھی شروع ویسے ہی کیا. میری پہلی جاب ایک نیوز ایجنٹ میں تھی ایز اے سیکیورٹی کی, وہاں سے شروع کیا. اس کے بعد پھر نائٹ شفٹ ایک جگہ پہ گیرج میں پیٹرول اسٹیشن مل گئیں, تو وہ سال ڈیڑھ سال دو سال کی, پھر ایک اور نیوز ایجنٹ میں, پھر ساتھ میں ڈلیوریز میں کرتا تھا, ہر چیز جیسے ایک نارمل بندہ. اور اس ٹائم تو خالی ایکٹنگ کا میرا یہی تھا کہ ایکٹنگ کا میں ایز اے شوق کرتا تھا, مطلب شوقیہ تھیٹر ڈرامہ کر لیا, شوقیہ شارٹ فلمس کر لیں, کچھ اس طریقے سے تھا. لیکن وہ کرتے کرتے ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا, جس کی وجہ سے پھر میں نے شارٹ کورسز یہاں پہ کیے, جس کی وجہ سے میں نے پھر ایکٹنگ فور کیمرا, میتھڈ ایکٹنگ, مائزنر, وہ سب کچھ کیا, اور پھر الٹیمیٹلی یہ پتہ لگا کہ اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس میری چیز ہی نہیں تھی, میں غلط جگہ پہ تھا. لیکن آبویسلی ایک لائف ہے, ایکسپیرینسز ہوتے ہیں. حمزہ آپ کی فیملی کے بارے میں, آپ کے کیریئر کے بارے میں مزید کوشچنس آپ سے پوچھیں گے ایک چھوٹے بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے حمزہ سے بات ہو رہی تھی ان کی ڈبلن میں آئرلینڈ میں ان کی لائف کے بارے میں. ابھی ان سے پوچھیں گے ان کی فیملی لائف کیسی ہے, پاکستان میں ان کے جو سسٹم ہے وہ کیسے چل رہا ہے, اور ابھی یہ پاکستان میں کیا کر رہے ہیں. حمزہ ویلکم بیک, بتائیے گا فیملی کے بارے میں. لوگوں کو پتہ ہے فردوس جمال بہت بڑا نام, ہر ایک کو جانتے ہیں ان کے بارے میں, لیکن آپ کیسے اس فیملی کا حصہ, اور مطلب کیا سیٹنگ ہے آپ کس کے اندر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں گھر میں بڑا ہوں, ٹھیک ہے, اور ابا جی خوش نہیں تھے کہ میں جاؤں باہر. اچھا, بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ چیز ہے کہ آپ چھوٹے ہیں. ہاں تو اچھا نہیں ہے کہ مطلب میں چھوٹا لگتا ہوں. تو میں ابا جی خوش نہیں تھے میں باہر جاؤں, تو آ گیا یہاں پر اور چیزیں ایکسپیرئنس کی خود ہی.
तो एक वो होता है ना कि आपकी घर में फिर एक जगह अलग सी बन जाती है, क्योंकि वो आपका एक स्ट्रगल या आपका फॉर एग्जांपल जिस मतलब कि जिस हिसाब से आपकी लाइफ गुजरती है, तो फिर अब वो अदाकारी उनके साथ कर रहे हैं, तो अब जरा थोड़ा बहुत तो सीखने को मिलता है उनसे वो टिप्स और वो सारा कुछ, वो जो यार वो उनकी जो लाइफ का हिस्सा रह यार चुका और अभी भी है। वो तो देखो बात ये है ना कि अगर आप फॉर एग्जाम्पल बात करो, क्योंकि मैं इतना इतना अरसा दूर रहा, तो जो हमारी अगर फॉर एग्जाम्पल बात भी होती है या डिस्कशन होती है तो वो किसी मुद्दे पे होती है, किसी बात पे होती है, कोई स्टोरी पे या किसी मतलब कैरेक्टर पे, तो फिर उसी के ज़रिए ही फिर आप चीज़ें मतलब डिग आउट कर सकते हो या वो चीज़ें जो आपने सीखनी है फिर आप सीख लेते हो। ऐसे डायरेक्टली तो नहीं कि आप बैठ जाओ या आपको ऐसे बात कर लो, और लेकिन वो लेकिन जो एक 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 रूहानियत का एक फैक्टर होता है, इंसान एक पोर्ट्रेट कर लेता है किसी को अपने जहन में। जैसे अभी मैं जर्नलिज्म में कुछ लोग हैं जिन्हें मैं कॉपी भी करता हूँ और उन्हें मेरी एक जहन में होते हैं वो लोग। आपके जहन में आपके वालिद कभी होते हैं, एक्टिंग करते यार मैंने हैं? उनका काम ज्यादा देखा नहीं है तो, और मैं देखना भी नहीं चाहता इन अ वे, नॉट इन अ नेगेटिव वे, इन अ पॉजिटिव वे नाउ आई एम अ बिट मोर कॉन्शियस। वो इस वजह से कि जब मैं अदाकारी करता हूँ मेरी बाज़ चीज़ें उनकी तरह लगती हैं, मिलती हैं, बाज़ एक्सप्रेशंस या बाज़ मेरी वोकल कॉर्ड्स हैं जो कुछ, तो वो मुझे कुछ डायरेक्टर्स कहते हैं मैं बिल्कुल उनकी तरह कर रहा हूँ, जो कि मैं कॉन्शियसली नहीं कर रहा होता। तो मुझे अब ये डर लगता है कि अगर मैं फॉर एग्जाम्पल उनका काम देखूंगा तो कहीं मैं ज़्यादा वो करने ना लग जाऊँ, बिकॉज एज एन एक्टर आई वॉन्ट टू क्रिएट माई आई वॉन्ट टू हैव माई ओन इंडिविजुअलिटी, और जिस तरीके से मैं कैरेक्टर्स को अप्रोच करता हूँ, क्योंकि उनकी उनकी लाइफ वहाँ पर गुजरी, उनका जहाँ पर उन्होंने एक्टिंग के बारे में सीखा समझा वो उनकी एक अलग वो थी, मैं यहाँ पर था तो मुझे एज यहाँ का है, सो आई वांट टू ब्रिंग ऑल दैट टू माय वर्क, यू नो, सो वो रहा सीन है। लेकिन उनका कोई कोई मशहूर मुकालमा या उनका कोई कोई लाइन कोई आपके जहन में हो जो आप व्यूवर्स की नज़र कर सकें अभी? यार मुझे एक याद तो थी, अब मुझे बिल्कुल याद नहीं है। एक वो चिड़िया वाली चिड़िया थी तो क्या थी वो, मैं असल में आजकल एक अलग जोन में चल रहा हूँ, एक नए प्रोजेक्ट के उसमें, तो मैं बस डे इन डे आउट उसी की ही सोच में होता हूँ, तो मैं कोशिश होती है मैं दूसरी तरफ, लेकिन एक दो शेर हैं अगर फॉर एग्जांपल सुना है, लोग उसे आँख भर के देखते हैं, सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं, सुना है तितलियाँ उसे सताती हैं, सुना है जुगनू ठहर के देखते हैं, सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है कि फूल अपनी कबाहें कतर के देखते हैं, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। वाह क्या बात है, तो ये क्या कुछ बात, याद है, क्या लेकिन बात है, उसके क्या बात अलावा तो एक जोन चल रहा है लाइक। अच्छा, बाकी आपकी जो आजकल जो आपके ड्रामा चल रहे हैं उनके बारे में और आपकी प्रोफेशनल ज़िंदगी के बारे में मज़ीद क्वेश्चन जो हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद हम आपसे पूछ। बिल्कुल, थैंक यू। जी, वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हमज़ा से बात हो रही थी इनकी अर्ली लाइफ डब्लिन में और फैमिली लाइफ के बारे में। अभी पूछेंगे कि प्रोफेशन में क्या चल रहा है। हमज़ा बताइएगा कि पाकिस्तान में कौन कौन सी ड्रामा सीरीज़ इस वक्त चल रही हैं और पाइपलाइन में क्या क्या कुछ है? पाकिस्तान में यार एक ड्रामा तो आजकल ऑन एयर जियो पे सीरत के नाम से, उसके अलावा एक नया ड्रामा है बिन बादल बरसात, जिसकी शूट तो शुरू हो चुकी है लेकिन मेरा काम इंशाल्लाह ताला अभी जल्दी शुरू हो जाएगा, तो उसके लिए मैं वापस पाकिस्तान जाऊंगा, तो वो है। फिर एक फिल्म का प्रोजेक्ट है, वेब सीरीज़ का प्रोजेक्ट है, तो दे आर ऑल डिफरेंट उसके जॉनर। फिर एक मैंने एक प्रोजेक्ट मैंने डायरेक्ट किया था कॉमेडी, जिसमें नसीम विक्की हैं, मेरे अब्बा हैं, इरफान खुसर साहब हैं, अदनान टीपू हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो वो इंशाल्लाह ताला महीने दो महीने में वेब पे वो भी आएगा। वेरी गुड। एक आध आपने डॉक्यूमेंट्री यहाँ पे आइलैंड में भी खुद की अपनी बनाई और वो भी आई, कैसा एक्सपीरियंस रहा उसमें? यार मैंने यहाँ पे जो अभी तक किए, मैंने एक वेब सीरीज़ बनाई, दो तीन शॉर्ट फिल्म्स यहाँ पे बनाई, तो ऑब्वियसली आपको मुश्किलात होती हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि डबलिन की बहुत अच्छी बात ये है, आयरलैंड की बहुत अच्छी बात ये है कि जब भी फॉर एग्जाम्पल आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है मतलब क्रिएटिवली, तो बहुत सारे लोग आते हैं जो कि आपकी हेल्प करते हैं,
अगर आपका आइडिया बहुत अच्छा है, अगर आप में जेस्ट है, तो लोग बगैर पैसे की भी आ जाते हैं और वो आपके आके हेल्प करते हैं। मेरे साथ तो अभी तक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस ही रहा। जब आप डबलिन की बात कर रहे हैं तो क्योंकि हमारे व्यूवर्स आपको देख रहे हैं यहाँ से, यहाँ का लोकल ये चैनल है, डबलिन में रहने वाले जो लोग हैं, जो यंग लोग हैं, क्यों नहीं इनका एक एक जो क्रिएटिविटी होती है या जो वो कुछ कर सकते हैं वो क्यों नहीं करते, क्यों एक ही जगह पे वो पूरी पूरी ज़िंदगी अगर सिक्योरिटी की जॉब में उधर स्पेंड कर देंगे, गैरेज पे काम कर रहे हैं, गैरेज पे, और मे बी वो बहुत अच्छे इलेक्ट्रिशियन हो, बहुत अच्छे वो कंस्ट्रक्शन में उनका वो हो, क्यों नहीं करते, क्या क्या रीज़न क्या है? या फर्स्ट ऑफ ऑल तो मतलब बाज़ लोगों के तो जेन्युइन मेरे ख्याल से मसले होते हैं जिसकी वजह से वो लोग रिस्क या इनिशिएटिव वो लोग नहीं ले सकते और उनको एक फिक्स अमाउंट घर भेजनी होती है। लेकिन मुझे मुझे ऐसा लगता है कि वो करके आपको शॉर्ट टर्म फ़ायदा होता है। बेसिकली मसला ये है, क्रिएटिविटी हो गई या जैसे आपका काम हो गया, ये बहुत आवर्स मांगता है जहाँ पे आपको पैसे नहीं मिलते हैं। बहुत आवर्स, बहुत घंटे, बहुत दिन, बहुत महीने, बहुत साल ऐसे मांगते हैं जब अपना अपना स्क्रिप्ट हो, जब अपना वो टैलेंट आप होन करते हैं, जिस पे आप मतलब कि काम करते हैं, बैठते हैं, चीज़ें डेवलप करते हैं, जिसकी एक कुछ अरसे बाद जाके फिर आपकी वो जो आपकी मेहनत की शक्ल सामने आना शुरू होती है। अब वो मसला ये है कि अब वो रिस्क कौन उठाना चाहता है? बहुत सारे लोग नहीं उठाना चाहते। बहुत सारे लोग का ये है कि उनको एक फिक्स्ड अमाउंट है वो उनको चाहिए, और फिर एक ये भी है ना कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है, जिस गैदरिंग में बैठे हैं तो उसका बहुत इम्पैक्ट होता है, बड़ी मैटर करती है, बहुत मैटर। मेरी ख्वाहिश रही है कि आप एक छोटी सी एक डॉक्यूमेंट्री इस मौजू पर भी करें आयरलैंड में, क्योंकि आपकी लाइफ इधर पर्सनली गुजर चुकी है, तो आप एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री करें कि कैसे एक इंसान अपनी लाइफ को बूस्ट कर सकता है। एक बड़ा एक आइलैंड में एक आम सी एक सेइंग है कि छोटा कंट्री है, इधर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ एज़ कम्पेयर टू अदर कंट्रीज़ ज़्यादा हैं, क्योंकि अभी वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं हुई यहाँ पे, सेम चीज़ें हैं यहाँ पे, लेकिन ज़रूरत इस चीज़ की है कि आप किस तरीके से सोचते हैं। बाकी आपकी जो यहाँ पे लाइफ है उससे अगर आप कंपेयर करें पाकिस्तान की लाइफ के साथ, तो प्लस एंड माइनसेस में किससे ज़्यादा प्लस मिलेंगे? यार दोनों की एक अलग अलग वो है, मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में ऑब्वियसली फैमिली है तो फिर एक वो होता है। पाकिस्तान में एक चीज़ में एक्सेप्ट हम लोगों को एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि पाकिस्तान में कंपैरेटिवली ज़्यादा काम है। जो वो कहते हैं कि हाँ मुल्क छोटा है जिसकी वजह से अपॉर्चुनिटीज़ नहीं, तो कहीं हद तक वो ठीक भी कहते हैं, क्योंकि मतलब ये बाज़ जो फील्ड्स हैं उधर नहीं है, लेकिन बाज़ फील्ड्स में है यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़। मेरे लिए जिस टाइम मुझे लगा कि मुझे अब एज अ प्रोफेशनल एक्टर मुझे आना चाहिए मार्केट में, तो मुझे वो ब्रेक यहाँ नज़र नहीं आ रहा था जिसकी वजह से मैं पाकिस्तान गया, बल्कि मेरे पहले इनिशिएटिव यही था कि मैं चला जाऊँ यूके और यूके जाके मतलब मैं करूँ, क्योंकि मार्केट वहाँ की बड़ी है और वो जो उनकी स्टोरीज़ में एशियंस मतलब रिफ्लेक्ट करते हैं यहाँ की जो कहानियाँ हैं। अभी क्योंकि इमिग्रेशन कितने साल हुए हैं, 20-22-25 साल हुए हैं जो कि इन्फ्लक्स हुआ है यहाँ पे एशियंस का, तो इस वजह से इनकी कहानियों में एशियंस इतना ज़्यादा रिफ्लेक्ट नहीं करते, जिसकी वजह से एशियन एक्टर्स का ज़्यादा काम नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दिस, अमेरिकन सीरीज़ यहाँ बनती हैं क्योंकि इन लोगों के टैक्स ब्रेक्स बहुत अच्छे हैं, जिसकी वजह से यूके की सीरीज़ यहाँ पर बनती हैं, तो उनमें फिर एशियंस रिफ्लेक्ट करते हैं। तो अगर फॉर एग्जांपल आपको कहीं से भी शुरुआत करनी है, सो इट्स अ बेस्ट प्लेस, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं करते और ख़ासतौर पर हमारे एशियंस तो करते ही नहीं हैं, तो आपको वैसे ही लेवरेज आपके पास बहुत ज़्यादा है। तो और जहाँ तक पाकिस्तान की बात करें, तो हर जगह के फ़ायदे और नुकसान हैं, यहाँ के कुछ फ़ायदे हैं नुकसान हैं, वहाँ के कुछ फ़ायदे हैं कुछ नुकसान हैं। मेरा तो यही है, जहाँ पर भी मैं रहूँ जितना कुछ सीख सकता हूँ, जितना एक्सपीरियंस कर सकता हूँ वो करूँ। तो हमज़ा थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया और उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट टाइम का आपका जो विज़िट होगा उसमें भी आपसे अपडेट्स लेंगे इंशाल्लाह, एंड वी विश यू बेस्ट ऑफ लक। आपकी जो फिल्म सीरीज़ चल रही हैं, ड्रामा सीरीज़ जो चल रही हैं, और फ्यूचर के जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए अपना बहुत ख्याल रखिए, और इंशाल्लाह रिपोर्टर्स 24 के फोरम पे आपको हम वेलकम करते रहे। थैंक यू जी। हमारे साथ मौजूद थे हमज़ा, और आपने देखा उन्होंने कितने आसान तरीके से अपनी जो लाइफ है जो डबलिन में वो गुजार रहे हैं उसके बारे में बताया, और बड़ी इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है, मैंने पर्सनली तौर पर जानता हूँ, और बड़े फ्रेंडली, और जो इनकी लाइफ के जो
जो अदर राउंड जो इनके जो मैटर्स हैं बड़े ही क्लियर हैं, और हमारी इनके साथ बेस्ट विशेस हैं कि ये इनका जो फ्यूचर लाइफ है बड़ी अच्छी हो और ये मार्केट में मज़ीद अच्छा काम जो है वो दिखाते रहें। मुझे इजाज़त दीजिए रिपोर्टर्स 24 के साथ, फैसल मिर्ज़ा, डबलिन आयरलैंड।